ये जो कफ सिरप है बिना डॉक्टर की सलाह के 4 साल से छोटे बच्चे को नहीं देना है। नोज़िया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकती है, साथ में ही बच्चे को डिजीनेस या दौरे भी आ सकते हैं। इवन रेयर केस में जान भी जा सकती है। तो बिना डॉक्टर की परमिशन के ओवर द काउंटर आप किसी भी मेडिकल स्टोर से डेक्सोमेथोर्फेन 4 साल से छोटे बच्चे को नहीं दीजिए। बच्चे के लिए जानलेवा हो सकता है। ये जो कफ सिरप है बिना डॉक्टर की सलाह के 4 साल से छोटे बच्चे को नहीं देना है। नोज़िया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकती है, साथ में ही बच्चे को डिजीनेस या दौरे भी आ सकते हैं। इवन रेयर केस में जान भी जा सकती है। तो बिना डॉक्टर की परमिशन के ओवर द काउंटर आप किसी भी मेडिकल स्टोर से डेक्सोमेथोर्फेन 4 साल से छोटे बच्चे को नहीं दीजिए। बच्चे के लिए जानलेवा हो सकता है।